असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय। हाय स्टूडेंट्स, दिस इज रिजवाना। आज का हमारा पाठ वर्ण की ध्वनि, जिसमें हम स्वर ध्वनि से आने वाले अक्षर से शब्दों को सीखेंगे। स्वर अक्षर में पहला अक्षर आ। आ से अनार, आ ना को आ की मात्रा ना, रा अनार, जिसे अंग्रेजी में पोमोग्रानेट कहते हैं, तेलुगु में दानिम्మ अंटारू। अमरूद, आ मा राकू ऊ की मात्रा रू, दा अमरूद, अंग्रेजी में गुआ कहते हैं, तेलुगु में जामकाया। आ मा आम, जिसे अंग्रेजी में मैंगो कहते हैं, तेलुगु में मामिडी पंडू अंटारू। आग, आ गा आग, जिसे अंग्रेजी में फायर कहते हैं, तेलुगु में अग्गी లేదా మంట అంటారు। ఈ से इमली, ई मा లకు ई की मात्रा ली, इमली, इसे अंग्रेजी में टैमरिंड कहते हैं, तेलुगु में చింతకాయ అంటారు। इमराती, ई मा रा ताकू ए की मात्रा ती, इमराती, अंग्रेजी में भी इमराती कहते हैं, तेलुगु में जांगिरी अंटारू। ई से ईख, ई खा ईख, अंग्रेजी में शुगर केन कहते हैं, तेलुगु में చెరకు అంటారు। ఈసా, ఈ సాకు आकी मात्रा सा, ईसा, अंग्रेजी में जीसस या क्राइस्ट कहते हैं, तेलुगु में యేసు ప్రభువు అంటారు। ऊ से उल्लू, ऊ ला का आधा अक्षर ला, లకు ऊ की मात्रा लो, उल्लू, अंग्रेजी में एन ऑल कहते हैं, तेलुगु में गुड्लगूबा अंटारू। उस्तारा, ऊ सा का आधा अक्षर सा, ता राकू आ की मात्रा रा, उस्तारा, जिसे अंग्रेजी में रेजर कहते हैं, तेलुगु में कत्ती अंटारू। ऊन, ऊ ना ऊन, जिसे अंग्रेजी में वूल कहते हैं, तेलुगु में नूलू अंटारू। ऊंट, ऊ चंद्रबिंदु टा, ऊंट, अंग्रेजी में कैमिल कहते हैं, तेलुगु में ఒంటె అంటారు। రు, రు से ऋषि, రు ई की मात्रा, शकु ई की मात्रा शी, ऋषि, ऋषि अंग्रेजी में सेठ कहते हैं, तेलुगु में సన్యాసి లేదా ఋషి అంటారు। ऐसे एडी, ए डाकू ई की मात्रा डी, एडी, जिसे अंग्रेजी में हील कहते हैं, तेलुगु में मडमा अंटारू। एकतारा, ए का ताकू आ की मात्रा ता, राकू आ की मात्रा रा, एकतारा,
जिसे अंग्रेजी में ए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं, తెలుగు में एक तारा अंटारू। आई से ऐनक, आई ना का ऐनक, जिसे अंग्रेजी में स्पेक्टिकल कहते हैं, తెలుగు में కళ్ళజోడు అంటారు। ఐరావత్, ఐ రకు ఆకి మాత్ర రా, వా తా, ఐరావత్। इंद्रास चीफ एलिफेंट विच इज वाइट, जिसे తెలుగు में ఐరావతం అంటారు। ओ से ओखली, ओ खा लाकू ई की मात्रा ली, ओखली, जिसे अंग्रेजी में मोर्टार कहते हैं, తెలుగు में రోకలి అంటారు। ఓఢని, ఓ ఢా नाकू ई की मात्रा नी, ओढ़नी, जिसे अंग्रेजी में वेल कहते हैं, తెలుగు में చున్నీ లేదా దుపట్టా అంటారు। औ से औरत, औ रा ता, औरत, ए वुमन, తెలుగు में స్త్రీ అంటారు। औषध, औ शा धा, औषध, अंग्रेजी में मेडिसिन कहते हैं, తెలుగు में ఔషధము లేదా మందులు అంటారు। अंगूर, गाकू ऊ की मात्रा गु, रा, अंगूर, अंग्रेजी में ग्रेप्स कहते हैं, తెలుగు में ద్రాక్ష అంటారు। లంగూర్, లం गाकू ऊ के मात्रा गु, रा, లంగూర్, एन ఏప్, తెలుగు में కొండముచ్చు లేదా కొండెంగ అంటారు। ఆహా, పాకు ఊ की मात्रा పు, नाकू आहा की मात्रा नह, पुनः, अंग्रेजी में अगेन, తెలుగు में మరలా లేదా తిరిగి అంటారు। నమః, నా మాకు आहा की मात्रा आहा, नमः, जिसे अंग्रेजी में सैल्यूटेशन कहते हैं, తెలుగు में नमस्कारम अंटारू। आज हम जितने भी अक्षर सीखे हैं सभी स्वर अक्षर से जुड़े हैं। ఈ రోజు మనం నేర్చుకున్న పదాలు అన్నీ అచ్చులు అక్షరాలకు సంబంధించినవి। థ్యాంక్ యూ।